दोस्तों, let's start with this first case of PIL, Public International Law, and it's a foundational case, Reparation for the injuries suffered in the service of United Nations. तो ICJ का दोस्तों टू टाइप्स ऑफ jurisdiction होते हैं. First is when a state brings a dispute against the other state, and the second is advisory jurisdiction, wherein the organs and agencies of UN seek the advice of ICJ on some legal question of law. तो इस केस में जनरल असेंबली ने एडवाइस सीख किया ICJ का कि सपोज सो लेट्स टेक एग्जांपल ऑफ पीस कीपिंग. तो उसमें होता ये है कि यूनाइटेड नेशन बाकी मेंबर स्टेट से उनके आर्म्ड फोर्सेस को पूल करता है और किसी भी स्टेट में भेजता है वहाँ पे पीस मेंटेन करने के लिए. लेट्स टेक एन एग्जांपल कॉन्गो. तो इसमें इफ़ इन दैट कोर्स एन एजेंट सफर्स ड्यू टू द नेग्लिजेंस ऑफ इन दिस एग्जांपल कॉन्गो, तो क्या UN क्लेम कर सकता है?